ये है एलईडी बल्ब जो कि ख़राब हो चुका है। आज हम इसका रिपेयर करेंगे। सबसे पहले इसे लाइन में डाल के देखा जाए सही है कि नहीं। ख़राब हो चुका है। अब हम इसको टेस्ट करेंगे, इसमें कौन सा पॉइंट ख़राब हो चुका है। चिमटा के माध्यम से हर एक पॉइंट को डायरेक्ट करके देखा जाएगा। जो सा पॉइंट ख़राब होगा फिर डायरेक्ट होने के बाद में फिर से ये जलने लगेगा। तो आप देख सकते हैं कि इसका बल्ब एलईडी बल्ब का ये वाला पॉइंट ख़राब है। अब इस पॉइंट को हमें स्क्रैप करके इसको रिसोल्ड कर दिया जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि इस बॉल का ये पॉइंट रिसोल्ड हो चुका है। अब हम फिर से इसे होल्डर में डाल के देखेंगे सही से सोल्डिंग हुआ, वर्किंग कर रहा है या नहीं। तो आप देख सकते हैं कि पूर्ण रूप से ये बॉल वर्किंग कर रहा है। इस तरह से कोई भी ख़राब एलईडी बॉल को बनाया जा सकता है।